एमटी मशीन की मदद से इस भारी भरकम लोडेड ट्रक को पीछे किया जा रहा है, क्योंकि ये लोडेड ट्रक ठीक बीच रास्ते में आके ब्रेक डाउन हो गया था, जिसकी वजह से काफ़ी जाम लग गया था। जैसे कि आप लोग इस वीडियो में देख पा रहे हो, एमटी मशीन की मदद से ट्रक को बिल्कुल आस्ते आस्ते इसको पीछे किया जा रहा है, ताकि आने जाने में कोई परेशानी ना हो और पीछे से आने वाली गाड़ी को आने जाने के लिए एक जगह मिल पाए और ज़्यादा जाम ना लगे। दोस्तों, ये लोडेड ट्रक है, इसमें 55 से 50 टन के आसपास इसमें माल लोड है। इसके बावजूद भी ये एमटी मशीन इस ट्रक को बिल्कुल आसानी से धक्का दे रहा है। जैसे कि आप लोग इस वीडियो में देख पा रहे हो, ये बिल्कुल इसको साइड कर दिया है और आने जाने के लिए रास्ता को आसान कर दिया है।